हेलो डियर फ्रेंड्स, यू आर मोस्ट वेलकम इन यू लाइक एकेडमी। तो फ्रेंड्स, आज मैं वर्ड में आई वोवेल लेटर्स का जो डिफरेंट टाइप का प्रोनाउंसिएशन होता है उसे सिखाने जा रहा हूँ। इसे सीखने के लिए कुछ रूल्स दिए गए हैं। उस रूल्स के थ्रू आप आसानी से बुक रीडिंग करना सीख जाएंगे। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिसे बुक रीडिंग करने नहीं आता, क्योंकि उसे मालूम ही नहीं जो कौन सी लेटर को किस तरह का साउंड निकलता है। अगर आप इस रूल को लर्न कर लेंगे तो निश्चित रूप से आप लोगों को बुक रीडिंग करने में किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगा, लेकिन प्रैक्टिस अवश्य करना पड़ेगा। बिना प्रैक्टिस का रीडिंग करना मुश्किल है, क्योंकि जब कोई इंग्लिश सीखता है तो उसे इंग्लिश बोलना भी पड़ता है। तो इंग्लिश बोलने के लिए इंग्लिश रीडिंग करना काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अगर आपके मुंह से करेक्ट सही प्रोनाउंसिएशन नहीं होगा तो फिर आप इंग्लिश नहीं बोल सकते हैं। तो आए हम लोग रूल के अकॉर्डिंग हम रीडिंग करना सीखें। कौन सी आई लेटर से कौन सा साउंड निकलता है, आए देखें। तो सबसे पहले देखें, जो आई से ई, आई, ईव, आई, और यानी 1 2 3 4 5 टाइप का साउंड निकलता है। और इन 5 टाइप के साउंड को सीखने के लिए ये 5 रूल्स दिया गया है। 1 2 3 4 5। इन 5 रूल को अगर आप अच्छी तरह से समझ जाएंगे तो आपको रीडिंग में प्रॉब्लम नहीं होगा। इससे पहले ए वोवेल लेटर पर वीडियो बनाया हूँ, ई वोवेल लेटर पर वीडियो बनाया हूँ, और आज आई वोवेल लेटर पर वीडियो बना रहा हूँ। इसके बाद ओ और यू वोवेल लेटर पर वीडियो बनेगा, फिर कॉन्सोनेंट पर भी बनाऊंगा, ताकि आप लोगों को जिन्हें भी इंग्लिश रीडिंग करने में प्रॉब्लम होता है वो आसानी से दूर हो जाएगा। तो देखें, रूल नंबर फर्स्ट में आई से प्रारंभ होने वाले वर्ड्स तथा 2 कॉन्सोनेंट्स के बीच में आई हो तो आई का साउंड ई हो जाता है। ई, छोटी ई। आई से प्रारंभ होने वाली, तो ये लेटर देखें, ये जो वर्ड है आई से प्रारंभ हुआ है। इन, इज, इट, इल, इंक, ये जो वर्ड है आई से प्रारंभ हुआ है। और फिर अगर आई बीच में हो तो उसका साउंड भी ई जैसे ही होता है, जैसे बिल, फिल, टिल, विल, हिल, हिट, फिश, डिस, लिंक, विंक, सिंक, स्टिक। ये थोड़े से वर्ड दिए हैं समझने के लिए। अगर आप समझ जाएंगे तो बहुत से ऐसे इस तरह की वर्ड आप मिलेगा, इस रूल के अकॉर्डिंग आप अपने आप उसे बोलेंगे। रूल नंबर 2 में देखें, यदि आई के बाद एक अक्षर छोड़ करके ई हो एवं आई के बाद एनडी या एलडी हो तो आई का साउंड आई हो जाता है। 2 है इसमें। एक है आई के बाद एक अक्षर छोड़कर ई हो, जैसे आई के बाद एक अक्षर को छोड़ दिए और ये ई है, उसमें। एवं आई के बाद एनडी या एलडी आ जाता है, जैसे आई के बाद ये देखें एलडी आ गया, एलडी, कहीं कहीं एनडी भी होता है। तो उसको हम कैसे बोलते हैं? आई जैसे, जैसे वाइड, साइड, हाइड, टाइम, क्राइम, लाइक, डाइम,
पाइप, वाइप, लाइफ, वाइफ, लाइक, चाइल्ड, माइल्ड, ये प्रोनाउंसिएशन इसका हो गया। अब देखें रूल नंबर 3, ये कहता है यदि एक से अधिक सिलेबल वाले वर्ड्स, सिलेबल हम एक वीडियो में समझाए हुए हैं, फिर भी मैं समझा देता हूं। एक सिलेबल यानी जिसमें जो वर्ड थोड़ा बड़ा होता है उसको हम अलग अलग पार्ट कर सकते हैं, अलग अलग टुकड़ों में हम बांट सकते हैं, ऐसे वर्ड को हम सिलेबल वाली वर्ड कहते हैं। जैसे यहां पर दिया गया है पैसिव, तो उसमें 2 सिलेबल आ गया, पैसिव। तो इसमें किसी किसी में 3, किसी किसी में 4, 5 ऐसे सिलेबल आता है। जैसे इम्पोर्टेंट, तो इम्पोर्टेंट, ये अलग अलग सिलेबल हो गया। तो देखें यदि एक से अधिक सिलेबल वाले वर्ड के अंत में आई भी हो, ये आई भी हो, तो आई का साउंड ई वो हो जाता है। यहां देखें आई के बाद ई वो। जैसे पैसिव, एक्टिव, असर्टिव, कर्सिव, अट्रैक्टिव, सेंसेटिव, इसको हम यहां दे सामने। डिफेक्टिव, फेस्टिव, कैप्टिव, एग्रेसिव। इसी तरह से रूल नंबर 4 में देखें, यदि वर्ड के अंत में आई के बाद आर ई हो, यदि वर्ड के अंत में आई के बाद आर ई हो, तो आई का साउंड आई व हो जाता है। जैसे ये देखें आई के बाद आई व, जैसे फायर, हायर, डायर, वायर, डिजायर, इंपायर, एक्सपायर। इसी तरह से रूल नंबर 5 में देखें, यदि कॉन्सोनेंट के बाद आई आर एवं आई आर के बाद फिर कॉन्सोनेंट हो, तो आई साउंड अ हो जाता है। थोड़ा सा अ का साउंड थोड़ा सा हल्का सा बड़ा हो जाता है। जैसे बर्ड, तो देखो आई आर के पहले भी एक कॉन्सोनेंट है और आई आर के बाद भी एक कॉन्सोनेंट है। तो ऐसे आई आर का, इस आई का साउंड क्या हो जाएगा, अ। बर्ड, डर्ट, बर्थ, शॉर्ट, स्कर्ट, गर्ल, शार्क, एटसेट्रा। तो अच्छी तरह से इसे समझ गए होंगे। इसे बार बार रीडिंग करें, बार बार बोलने की प्रैक्टिस करें और इस रूल को समझें। निश्चित रूप से 100% लगभग जितने भी हम रूल दिए हैं, उस रूल को आप एक दिन 2 दिन में तो होगा नहीं, कुछ दिन प्रैक्टिस करना होगा, तो आपको निश्चित रूप से बुक रीडिंग करने आ जाएगा। अब हम लोग यहाँ देखें प्रैक्टिस प्लेस दिए हैं, जो पिछले वीडियो में डे 6 में आप जाएंगे। डे 6 में जैसे इस पर दिए हैं साउंड ऑफ आई वॉवेल लेटर्स, उसी तरह से उसमें है प्रोनाउंसिएशन ऑफ ई साउंड या ई वॉवेल लेटर, ई का। तो ई का भी कितने तरह के साउंड निकलता है उसका वीडियो मैं बना चुका हूं, उसे आप देखेंगे। आज उसी में से ये वर्ड दिए हैं प्रैक्टिस में, जो देखें कैसे इसके प्रैक्टिस अवश्य करेंगे इससे। तो मैं करता हूं, सुने जरा ध्यान से। बेड, रेड, ये ई से, ई साउंड आया इसमें। वेड, बेग, सेल, फेल, वेल, बेल, सेट, येट, वेट, जेट, सेंड, बेंड, लैंड, स्पेंड। और देखें रिवर, सीवर, साउंड चेंज हो गया। रिवर, सीवर, करंट, टोकन, सीड, मीट, कंसीड, जीन।
अब देखें हल्का सा ई वाला साउंड में, सी, पी, बिट, मिट, बी, मीन, ही, सी, वी, सिट। आइए थोड़ा सा अधिक जोर दे करके लंबा साउंड में, सी, बी, वीप, हील, स्टील। अब यहां पर देखें ईयू साउंड, जैसे इस ई का न्यू, ड्यू, फ्यू, स्यू, ड्रू। अब इसे देखें फीड, मीट, डीड, स्वीप। तो इसी तरह से इंग्लिश रीडिंग करने आएगा। छोटे छोटे बच्चे जिसे इंग्लिश रीडिंग करने नहीं आता है वो इस वीडियो को देखें और सीखें, तो निश्चित रूप से बच्चे को रीडिंग करने आएगा। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा, अगर वीडियो पसंद हो, अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो निश्चित रूप से लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे, जिससे हमारा मनोबल बढ़ता रहे। मैं इसी तरह से वीडियो लाता रहूं और जो भी वीडियो मैं लाऊंगा निश्चित रूप से इस तरह से समझाऊंगा कि आपको समझने में किसी प्रकार की दिक्कत या परेशानी नहीं होगा। तो ओके, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। बाय।